गौरव का बहुत बहुत शुक्रिया इतने अच्छे इंट्रोडक्शन के लिए। तो सबसे पहले मैं मर्यादाओं से शुरू करती हूँ। तो कविता का शीर्षक है मर्यादाएं। वो कहते हैं तुमने मर्यादाओं को तोड़ा है। मैं पूछती हूँ कौन सी मर्यादाएं? वे जिन्होंने हमें कभी इंसान नहीं समझा, या वे जिन्होंने किया हमारा चीरहरण भरी सभा में, या बेमर्यादाएं जिन्होंने भेजा हमें बंद सिर्फ लांछनों से बचने के खातिर? अगर ऐसा है तो हाँ, मैंने मर्यादाएं तोड़ी हैं। मैंने चुना अपना अस्तित्व, मैंने नहीं मांगा बदला अपनी इज्जत का किसी युद्ध के जरिए। मैंने उस वक्त का इंतजार भी नहीं किया जब प्रमाण देते देते धरती में लीन होना पड़ता। मैंने चुना संघर्ष और उसकी पीड़ा को, ना कि मर्यादाओं में रहकर घुटने की पीड़ा को, ना कि किसी के अहम में दबकर मरने की पीड़ा को, ना ही झूठे लांछनों को गलत साबित करते करते खुद को धीरे धीरे कर खत्म करते जाने की पीड़ा को। इसलिए मैं जिंदा हूँ और मेरा वजूद जिंदा है, और वो रहेगा चाहे वो अकेला ही क्यों ना रहे। कुछ छोटी छोटी कविताएं हैं, 2 कविताएं हैं, मैं उनको सुनाऊंगी। कि मैं वो नहीं हूँ जो खिल रहा है, मैं वो भी नहीं हूँ जो सूख चुका है, मैं वो हूँ जिसकी पहचान अभी कुछ नहीं में देखी जाती है। मैं वो हूँ जिसके लिए ना तो अभी दिन है और ना ही अभी रात का अंधेरा छाया है। मैं किसी के इंतजार वाली शाम हूँ, या शायद भोर से पहले की कोई वेला। कुछ चंद पंक्तियाँ हैं फिर से। कि हमारी स्मृतियों में शेष रहता है सब कुछ, घनघोर निराशाओं के बाद भी शेष रहती है उम्मीद, यातनाओं के बाद भी बच जाता है सबक, और दुखों के बाद भी बची रहती है उससे उबरने की खुशी, और हमारे बाद भी बचा रहता है हमारा होना। अब लंबे पे आते हैं। एक लंबी कविता है। तो कविता का शीर्षक नहीं है, अपने हिसाब से जो भी है डाल लेंगे। हाँ, कि अपनी मुश्किलों से कुछ बाहर निकलकर मुझसे मिलने आते, मुझसे बातें करते, मुझसे पूछते मेरे हाल भी, सिर्फ पूछने की क्रिया पूरी करने को नहीं, असल में जानने के लिए, असल में उन्हें महसूस करने के लिए, असल में समझने के लिए। तब शायद मैं भी बता पाती, मैं भी जता पाती तुम पर मेरा हक, मेरे बेहिसाब बहे आंसुओं का हिसाब तुम्हें सुना थी। यूं तुमसे मिलकर अपने गम छुपाने को यूं आंखें न चुराती, आंखों की नमी को हजार कोशिशों के बाद भी दुनिया के सामने न लाती। उम्मीद टूटने का गम है, या तुम्हारे साथ होते हुए भी तुम्हारे ना होने की कमी का, ये खुद को बेहतर तरीके से समझा पाती। यूं जो मेरी चीखों में दर्द की टीसें भरी हैं, इनकी तकलीफ काश मैं तुम्हें समझा पाती, अगर तुम मुझसे मिलने आते, मेरे खातिर आते। अपने अलावा भी देखते तुम, मेरे हिस्से में नहीं आई उस दुनिया को जिसे मैंने अपनी जान से बढ़कर चाहा था, जिसे मैं पाना चाहती थी, जिसके लिए करती थी मैं दिनों रात काम, बिना थके बिना रुके, बिना किसी गम के। अब ऐसे लगता है जैसे मेरी जिंदगी के फलसफे बदल गए हैं। जहाँ कहीं पहुँचना था उसका कोई मतलब नहीं समझ आता, जिनके लिए सब कुछ करना था वो पहले ही जा चुके हैं। उनके आने की उम्मीद मुझे उतनी ही है जितनी इस बात की कि तुम मुझे कभी समझोगे। तुम कैसी हो, ये सवाल पूछे बिना ही समझ जाओगे कि मैं ठीक नहीं हूँ। मैं नहीं रही वो जो हुआ करती थी, मैं नहीं हो पा रही हूँ वो जो मुझे होना था। मैं गुमराह हो चुकी हूँ, मैं गुमराह हो चुकी हूँ एक ऐसे रास्ते पर जहाँ मेरे साए के अलावा कुछ भी नहीं है, जहाँ कोई नहीं है जिससे मांग सकूँ मैं जवाब, जिससे पूछ सकूँ आगे की राहें, जान सकूँ कि ये रास्ता सही है, समझ सकूँ कि ये जो मुरझा चुके हैं इस रास्ते के सभी फूल, ये पतझड़ की निशानी है, या इन्हें कोई रोग लग गया है, या बारिश नहीं हुई है यहाँ कई अरसों से, या मर गया है इनको पानी देने वाला। इन सवालों के साथ और भी कई सवाल हैं जिनके जवाब तो नहीं मिलते, बस मेरी आवाज़ गूंजती रहती है। बार बार इसी रास्ते पर मेरी परछाई दिखाई पड़ती है। जाने कब ये खत्म होगा, होगा भी या चलता रहेगा मेरे साथ, बनता रहेगा मेरे साथ। साथ ये शब्द कितना अनिश्चित है, सबसे ज़्यादा अनिश्चित। मेरे साथ कौन रहा है,
कौन रहेगा, क्यों रहेगा, मैं किसके साथ हूँ, अपने साथ, उसके साथ या कहीं नहीं हूँ। हाँ, मैं कहीं नहीं हूँ। सॉरी। ये शब्द साथ, ये शब्द कितना अनिश्चित है, सबसे ज़्यादा अनिश्चित। मेरे साथ कौन रहा है, कौन रहेगा, क्यों रहेगा, मैं किसके साथ हूँ, अपने साथ, उसके साथ या कहीं नहीं हूँ। हाँ, कहीं नहीं हूँ, तभी तो खोज रही हूँ। खोज जो कभी खत्म नहीं होती, कमी जो कभी पूरी नहीं होती, उम्मीद जो टूटने के बाद भी बनी रहती है, और तुम होते हुए भी नहीं हो। तुम जा चुके हो, मेरा साथ छोड़कर, मेरा हाथ छोड़कर। मेरे आंसुओं को देखकर भी तुमने ठहरने को नहीं कहा कि मैं तुम्हारे सामने बिफर सकती हूँ, तुम्हारे सामने हो सकती हूँ जो असल में हूँ। तुम्हारे ना होने की तकलीफ से ज़्यादा इस बात की तकलीफ ज़्यादा है जिसमें तुम होते हुए भी नहीं हो। नहीं थामते तुम मुझे, नहीं जानते तुम मुझे। तुमने मुझे हमेशा फूल सा खिलते देखा था, अब जब ये फूल मुरझा रहा है, गिर रहा है पौधे से, तुम उसे वहीं ज़मीन पर छोड़कर चले जाते हो। मगर तुमने कभी सोचा ही नहीं, मैं फूल नहीं हूँ, मैं आकांक्षा हूँ, जिसकी जड़ें हैं, जिनको तुम पानी देते अगर तो वो खिल सकती थी। मगर अब उन्हें तुम्हारा नहीं, मानसून का इंतज़ार है, जो उसे सींचेगा और वो खिल उठेंगी। तब तक के लिए वो ज़मीन पर पड़ी हुई लोगों के पैरों से कुचले जाने के गम को सहने के लिए तैयार हैं। हो सकता है कोई हवा का झोंका उसे उड़ा के पटक दे किसी धारा में, और धारा पहुंचा दे समंदर तक, मगर तब तक वो वहीं पड़ी रहना चाहती हैं, बिना किसी उम्मीद के, पहली बारिश की बूंद के इंतज़ार में। शायद उस समय ये मेरे आंसू बारिश में मिलकर किसी धारा में बहकर कुछ सहारा पालें और हो जाए मुकम्मल। मगर तब तक मैं हूँ, मैं रहूँगी, मुझे रहना है। खुद के खातिर सूखा हुआ ही सही, मैं अपने ही पौधे का एक फूल हूँ। धन्यवाद।